हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? इस आशा करता हूँ लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर थंबनेल देख के समझाऊँ किस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास भी ओप्पो का रेनो 14 प्रो डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी ओप्पो का रेनो 14 प्रो लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आन रहा है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस को 100% है फिक्स कहा हूँ। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना। यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन बिल्कुल लिख के आते रहते हैं। कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हैं, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। आपका सवाल है, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आ ही नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारा मोबाइल पानी में घुस चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। किसी भाई का सवाल हो सकता है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम आता है। कोई भी सवाल हो मैं आपको लेकर चलता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर, वहाँ पर जो आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है। आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। चलिए कैसे आप मोबाइल की स्क्रीन पर कोई भी रीजन हो आपको सिंपली आना सेटिंग के अंदर, देन आपको नीचे आना थोड़ा सा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सिस्टम अपडेट का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, आ नहीं रहा है। गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, ओप्पो के डिवाइस में जनरली होता क्या है, अपडेट के साथ साथ कभी कभी बग आ जाते हैं जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपको लगता है अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको सिंपली नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को रिलीज करेंगे। उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर होता है, सॉफ्टवेयर के साथ ही फिक्स होगा। अगर अपडेट में कोई भी प्रॉब्लम आती तो वो नेक्स्ट अपडेट में ही फिक्स होती है। तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है। अगर नेक्स्ट अपडेट भी आ चुका है तो उसे करके देख लेना, हो सकता है वो बग फिक्स अपडेट हो। देन उसके ऊपर आपको अपडेट के ऊपर एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी एंड कन्वेंशन, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर से आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन दिखाई देगी, जनरल, विजन, हियरिंग, इंट्रैक्शन। आपको तीसरे नंबर पर क्लिक करना है हेयरिंग वाले पे। जैसे आप हेयरिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे सबसे नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा चैनल वॉल्यूम बैलेंसिंग। ये एक स्पीकर की सेटिंग। आप चाहें तो यहाँ से स्पीकर को बंद कर सकते हो। जिनमें मोबाइल में 2 स्पीकर होते हैं उनका एक कर सकते हो, चाहे ऊपर का चाहे नीचे का। जिनके में एक ही होता है उसे तो परमानेंटली बंद कर सकते हो। तो आप चेक कर लेना यहाँ से लेफ्ट या राइट तो नहीं। यहाँ से स्पीकर बंद करने की सेटिंग है, इस चीज़ का ध्यान रखना। तो हो सकता है ये छिड़ गई हो ऑटोमेटिक। अगर ये लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे प्रॉपर तरीके से बीचों बीच में लगा देना है। जैसे बीचों बीच में लगाओ प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। अब किसी भाई का सवाल हो सकता है बाई चांस कि भाई हमारा ऑलरेडी डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, बीचों बीच में फिर भी साउंड नहीं आ रहा है, तो आप एक बार लेफ्ट या राइट कर देना। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, आपको इसे एक बार अपडेट कर देना, यानी कि हिला देना इधर उधर। फिर बीचों बीच में लगाओगे प्रॉपर तरीके से आने लगेगा। देन आपको जाना है बैक। अब किसी भाई का सवाल था हमारा मोबाइल पानी में घुस चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है या धूल मिट्टी भर गई जिसको साउंड नहीं आ रहा है, तो आपको किसी भी एक ब्राउजर पे चले जाना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे आप इतना सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर। उस पर आपको क्लिक करना है फर्स्ट नंबर पर ही। जैसे क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, ये बॉक्स दिखाई देगा वाटर से निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह पानी वगैरह कुछ भी भरा हो निकाल कर फेंक देगा। यहाँ पर आपको ऐड वगैरह भी देख सकते हैं क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है। जैसे इस पर क्लिक करोगे, चलिए हम क्लिक करते हैं। तो जैसे ही मैंने क्लिक किया, मुझे नहीं पता आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, क्योंकि मेरे डिवाइस में माइक लगा हुआ है। मैं एडिटिंग करूंगा तभी मालूम पड़ेगा। बाई चांस अगर नहीं आया हो तो आप इस पर क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होगा। 20-30 सेकंड तक चलने देना, 1-2 बार चला देना, पूरी तरह से स्पीकर साफ हो जाएगा, पानी वगैरह निकल जाएगा, धूल मिट्टी भरी है वो भी निकल जाएगा, स्पीकर में प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। इस सेटिंग को फॉलो करना है।